करो, 1000 पॉइंट गैप डाउन ओपन करो, आज इनका सबका कैपिटल बढ़ा दो। पुट बायर्स भी है, इनको आज खुश रहने दो, कल 1000 पॉइंट गैप अप करेंगे, इनका कैपिटल उठाएंगे। चलो 9:15 हो गए, मार्केट ओपनिंग का टाइम हो गया है। ये हीरो कौन है, कॉल बाई कर रहा है। एक काम करो, स्टॉप लॉस क्या है 100, 99.95 तक मार्केट को लेके जाओ, वहां से इसका स्टॉप लॉस उठा के सीधा डे हाई लेके आओ। चलो डे हाई आ गया, सब ब्रेकआउट आ गए, 10 पॉइंट और ऊपर लो, और 10 पॉइंट ऊपर लो, सब ब्रेकआउट आने दो। बस अब सीधा 300 पॉइंट का कैंडल नीचे, सबका स्टॉप लॉस उड़ा दो। चलो मार्केट आ गई 300 पॉइंट नीचे, सबके स्टॉप लॉस उड़ गए। ये हीरो कौन है, अभी तक ट्रेड में खड़ा है, स्टॉप लॉस नहीं रखा है। एक काम करो, 500 पॉइंट और नीचे लेके जाओ, सब बिना स्टॉप लॉस वाला कैपिटल उड़ा दो। अब कौन बचा है, अच्छा ये तो पेपर ट्रेडिंग वाले हैं, पेपर ट्रेडिंग वाले को मस्त प्रॉफिट दो, इनका कॉन्फिडेंस बढ़ाओ। कोई भी पेपर ट्रेडिंग